अगर आप 100 साल से ज्यादा तंदुरुस्ती वाली उम्र पाना चाहते हो तो मैं आज आपको लौंग, लहसुन और दालचीनी का एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा जो आपको बेशुमार फायदे देगा। ये आपके जिस्म से ब्लड प्रेशर, शुगर, दिल की बीमारी और मर्दाना ताकत की कमी और जिस्म से सुस्ती और कोलेस्ट्रॉल खत्म करने में अहम किरदार अदा करेगा। अब ये नुस्खा आपने बनाना कैसे है? ये है दालचीनी और ये है लहसुन और ये है लौंग। दालचीनी का आपने एक छोटा सा शक ले लेना है और लहसुन का आपने एक जवा ले लेना है और लौंग आपने 6 लेने हैं। फिर आपने एक चूल्हा ले लेना है, उसके ऊपर आपने लोहे का बर्तन रख लेना है जैसे मैंने रखा है। उसमें आपने 2